कहते हैं कि इस धरती पर जितने भी जीव जंतु हैं, वनस्पति है, एक दिन वो सब अपनी आयु पूरी करके, अपना काल चक्र समाप्त करके मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगे। लेकिन इस धरती पर एक ऐसा जीव है जो कभी नहीं मरता, इसे जेलीफिश कहते हैं। ये अपने अजीबोगरीब गुणों की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। दरअसल जेलीफिश एक तरह की मछली होती है। दुनिया भर में इसकी 1500 से भी ज्यादा प्रजातियां हैं। ये देखने में पारदर्शी होती है, शीशे जैसी लगती है, लेकिन इंसानों के लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक भी है। ये अपने डंक से किसी भी इंसान को चुटकियों में मौत की नींद सुला सकती है। जेलीफिश समुद्र की गहराइयों में पाई जाती है, जहां सूरज की रोशनी भी नहीं पहुंच पाती, इसलिए इंसानों को इससे कोई खतरा नहीं है। धरती पर जब डायनासोर घूम रहे थे, तब समुद्र की गहराइयों में जेलीफिश भी घूम रही थी। जेलीफिश को डायनासोर के जमाने का बताया जाता है। जेलीफिश दुनिया की इकलौती ऐसी मछली है जिसमें 95% पानी होता है। इसी गुण के कारण ये मछली पारदर्शी दिखाई देती है। कहा जाता है कि जेलीफिश के पास दिमाग नहीं होता, इसीलिए बहुत सारी छोटी बड़ी मछलियां झुंड बनाकर इसके चारों ओर घूमती रहती हैं, आसपास अपना बसेरा बनाकर रखती हैं, क्योंकि उन्हें इसके पास सुरक्षा महसूस होती है। जेलीफिश की लंबाई औसतन 6 फीट तक होती है और इसका वजन 20 किलोग्राम तक होता है। अब तक की सबसे बड़ी जेलीफिश अमेरिका के समुद्र में मिली थी, जिसकी लंबाई 7.6 फीट थी और उसकी मूछें 120 फीट लंबी थीं। जेलीफिश देखने में जितनी ज्यादा खूबसूरत होती है, उतनी ही ज्यादा खतरनाक भी। जेलीफिश की मूछें अगर इंसान की स्किन को छू ले तो उसे तुरंत इलाज कराना पड़ता है, क्योंकि उसकी मूछें बहुत ही ज्यादा जहरीली होती हैं। वो तुरंत त्वचा को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देती हैं। जेलीफिश को कभी ना मरने वाला जीव कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर ऐसी खासियत होती है कि इसको अगर तुम दो भागों में काट दो तो भी ये नहीं मरती, बल्कि उन दोनों भागों से अलग अलग जेलीफिश का जन्म होता है। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी तरह की वीडियो हम आपके पास लाते रहेंगे। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और नीचे दिए हुए घंटी के बटन को भी दबा दें। जय भारत, जय हिंद। फिर मिलेंगे। आप अपना ख्याल रखें, अपने अपनों का ख्याल रखें, शाद रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें।